ये मैं तब बनाता हूँ जब मुझे घर पे पार्टी करने का मन करता है, और न्यू ईयर के दिन भी यही बनाया था। और इसे बनाने का एक ही रीज़न है कि ये 2 मिनट में बन जाता है। अब 2 मिनट सुन के ये मत कमेंट करने की लगता है मैगी बन रहा है, और वैसे भी मैगी 2 मिनट में बनता भी नहीं है। खैर जो भी हो, हमें उससे क्या। पर आज जो बना रहा हूँ उसे कैसे बनाना है, चलो वो बताता हूँ। चिप्स वाली मशीन से इस तरह से पतला पतला चिप्स काट लो। फिर एक बर्तन में 1 चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी और हल्का सा पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लो। फिर इसे मिलाकर आलू को जो चिप्स के शेप में काटा था उसमें डाल दो, और फिर इसे अच्छी तरह से फ्राई होने दो। फिर जो हल्दी, नमक और पानी को मिला